सोचा है कि जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंख क्यों बंद हो जाती है? इसी के बारे में आज की इस वीडियो में जानते हैं। जब भी हमारे नाक में कोई फॉरेन पार्टिकल्स जैसे कि डस्ट पार्टिकल चले जाते हैं तो ये हमारी नाक में जाके इरिटेशन करने लगते हैं, जिससे कि हमारा ब्रेन सिग्नल देता है कि इन पार्टिकल्स को बाहर निकाला जाए। इसी कारण हमें छींक आती है। हमारी आंख इसलिए बंद हो जाती है क्योंकि छींक आते समय जो भी गंदे पार्टिकल्स हमारे नाक और मुंह से निकले हैं ये वापस से हमारी आंख में ना चले जाएं। एंड इसीलिए छींक इतने प्रेशर से भी आती है, लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से।